दोस्तों, स्वागत है अपने रईस गोट फार्म पे। आज फिर से आए हैं रईस गोट फार्म पे, जो कि बहुत ही खूबसूरत क्वालिटी का माल दिख रहा है और माल बहुत ही ज़्यादा दिख रहा है। बात करते हैं ओनर से, कैसा माल है, क्या क्वालिटी है, क्या रेट है। नमस्कार जी सर। नमस्कार सर। नमस्कार जी, आपका शुभ नाम जान सकता हूँ? सर, रहमत नाम है मेरा। रहमत नाम है जी सर। आपका एक बार एड्रेस क्लियर कर दीजिए आप। मैं रहमत नाम भैया, मेरा फार्म का नाम है रेज कोट फार्म। जी जी। अजमेर से 25 किलोमीटर की दूरी पे मेरा बिठूर गांव में है। जी जी। और मात्र एक रेलवे स्टेशन से 3 किलोमीटर की दूरी में एक वैशाली नगरी के अंदर मेरा फार्म है। जी जी। तो अभी आप रहमत भाई, आप बता सकते हो कि गोट किस क्वालिटी के, क्या रेट के है? फार्मिंग के गोट है, भैया कटिंग ये के आज गोट ये है या 250 फिर? पीस का लोट है। जी जी। ये केरला जाएगा। जी जी। कल माल खरीदा था, पार्टी कल आई थी, जी जी। लेकिन रात को क्या है, कुछ आप एक ही प्रॉब्लम। दिन में माल इकट्ठा कर दिया ये? ये अभी हमने कल की तारीख में कर दिया था भैया। एक ही दिन में? एक ही कितने बजे दिन में। बाल्टी आई थी आपके पास? सुबह में 11 बजे आई थी। हाँ जी। शाम को 4-5 बजे हमने पूरा माल कंप्लीट कर दिया। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया है यार आपकी पूरा सर्विस तो पूरा फिर। एक ना डबल हड्डी में माल है, ये सारा कटिंग का माल है भैया। जी जी। इसमें मुझे कुछ फार्मिंग के वगैरह दिख रहे हैं फार्मिंग खूब। के भी ये मिक्स में है। जी जी। जंगल में से जी, हम लेके आते हैं रहमत तो। भाई, इसका एवरेज वजन जान सकते हैं? क्या वजन हो सकता है इस एवरेज बकरे का? वजन इसका करीब तकरीबन होगा 28 से 30 किलो। 28 से 30 kg। जी जी। जी, अपन पट्टे से लेना चाहते हैं तो ये क्या रेट आ जाएगा? पट्टी से भी ये आएगी 7 से 7,500 के आसपास पड़ेगा। 7,500 के आसपास। और केजी से लेना चाहते हैं कोई बंदा, कोई भाई केजी बंदा से अपने भैया जो? देखो, कम रेट देने वाला अपना काम है नहीं है। जी जी। और कम से कम 280 से 300 रुपए किलो तक की जी ये जो इसकी रेट जी है। जी। कम में तो आपको पता है, जी मुझे जी। पता है। हाँ। कम में भाई लोग फंस जाते हैं वहाँ पे। वो वाला काम मेरे पास नहीं भैया। जी नो जी। एडवांस, नो टोकन। जी माल देखो और परचेज करो, उसके बाद आप माल लेके जा सकते जी। हो। जी, तो अभी रहमत भाई, ये कितना पीस हो सकता है? ये 250 पीस है भैया। 250 है? जी। तो इसमें मेल फीमेल दोनों मिक्स है ना? 70% मेल है, 30% फीमेल है जी इसके जी अंदर। जी। बाकी शानदार क्वालिटी का माल दिख रहा है ये ये। देखो फार्मिंग का बच्चा। जी जी। ये हम कटिंग में दे रहे हैं। जी जी। जी जी, कटिंग में दे कटिंग रहे में हैं। दे रहे तो हैं। एक बार आप मुझे बता सकते हो, आपका कॉन्टेक्ट नंबर बता दें एक बार? 9983356781 है भैया जी मेरा। जी जी। जी भैया, कोई भी अगर कोई बंदा कांटेक्ट करना चाहता है तो भैया ने आपका नंबर बता दिया है। आप एक बार कांटेक्ट कर सकते हो। ये देखो, और जहाँ जहाँ से भी अपने भाई बंद देख रहे ये हैं वहाँ से कुर्बानी के अपन लिए कॉल माल कर आराम सकते हैं से उनके लिए। कंप्लीट कर सकता है भैया। कुर्बानी के लिए भी मैं तैयार माल है। ये कौन सी नस्ल है? ये अजमेरा है। अजमेरा है? तो अभी इसमें फार्मिंग की कौन सी नस्ल होगी? इसमें सोजत भी है हाँ जी। और कुछ गुजरी है, जी जी जी। सिरोही है। दिख रहा है वो तो। सब मिक्स है। जी जी जी। और कौन से ब्रीड पे काम करते हो आप सर? ऑल ब्रीड पे भैया। ऑल ब्रीड पे काम ऑल कर? ब्रीड पे, ऑल कोई ब्रीड से ब्रीड आओ। पे। जी। और ये देखो डबल हड्डी में माल है। डिलीवरी का क्या सिस्टम है आपका? डिलीवरी का भैया अपना खुद का गाड़ी है। खुद का गाड़ी है? गाड़ी चला ये जाता है। गाड़ी पड़ी तो है, दिख रहा है ये हाँ वो गाड़ी। गाड़ी है ना भैया, गाड़ी जी। खड़ी है। और अगर कोई बंदा बड़ा गाड़ी लेना चाहता है, जैसे 200 250 300 पीस लेना चाहता है, तो 300 पीस वो के लिए बड़ा बड़ा ट्रक गाड़ी, मंगा लेंगे अपन। बड़ा बड़ा ट्रक। गाड़ी आता है, जोधपुरी गाड़ी आती है। जी जी। गाड़ी का व्यवस्था है। व्यवस्था हो जाएगी ना? ये देखो। और ऑल इंडिया माल सप्लाई करते हो? माल कहाँ कहाँ जाता है आपका? ऑल इंडिया, केरला, कर्नाटक, मदुरई, तमिलनाडु, मतलब साउथ पूरा लैंड में साउथ, जाता पूरा है? साउथ लाइन में जाता है। जी जी। एमपी, गुजरात, बॉम्बे। जी जी। तो अपना, जैसे कस्टमर कोई आपको कॉल करके आ रहा है तो क्या डिस्काउंट दे सकते हो आप? क्या भैया भाई, देखो, माल देखो। आप मेरे चैनल से आ रहा है तो क्या डिस्काउंट दे सकते हो आप? जो भी मान बनवा रख लेंगे 10-20 रुपए की भैया। जो भी आएगा बंदा जी, माल ये लो जी देखेगा, भैया, पसंद आपका भी देख करेगा लो तो एक दे बार। देंगे। ये भी देख लो, भैया ने बोल दिया कि भाई अपने चैनल से आएंगे तो शेयर करके कमेंट करके आएंगे तो आपको 20 रुपए का डिस्काउंट दिया जाएगा। बहुत ही शानदार क्वालिटी का माल दिख रहा है। और जैसे अपना जयपुर कोई बंदा आ रहा है, जी। फ्लाइट से आ रहा है, हाँ तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपन वहां से पिकअप कर लेंगे उनको? बिल्कुल बिल्कुल भैया, बिल्कुल कर जी लेंगे। भैया। फिर से आपका एक बार एड्रेस क्लियर कर दीजिए आप मेरे को। रेस, मेरा फार्म का रेस गोड फार्म नाम है। जी जी। एक बकरा मंडी जो हमारा मार्केट लगता है, हाँ हाँ हाँ। बकरा मंडी से मात्र 25 किलोमीटर दूर मेरा फार्म है। एक मेरा फार्म रेलवे स्टेशन से मात्र 3 किलोमीटर की दूरी में मेरा ये फार्म है, जी वैशाली जी। नगर के अंदर। जी जी भैया, कोई बात नहीं। ये देखो भैया, बहुत ही शानदार क्वालिटी का माल दिख रहा है। भैया के पास आइए और माल लीजिए। कोई एडवांस पेमेंट का कोई जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे आके देख सकते हो और माल परचेस करके ले जा सकते हो। बाकी ट्रांसपोर्ट का बात है, ट्रांसपोर्ट का भैया अवेलेबल करवा के एंड टू एंड दे देंगे और 2 घंटे में आपका माल लोडिंग में करवा देंगे भैया, कोई दिक्कत नहीं उसमें। अगर कितना भी चाहिए आपको, 50 100 500 1000 4 10 20 जितना चाहिए उतना मिल जाएगा आपको। ठीक है भैया, थैंक यू। अपने चैनल में बने रहे, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू।